السلام علیکم. عوامی باتیں پروگرام کے ساتھ میں شاہد یوسفان اور میرے ساتھ آج مہمان ہیں بلکہ میزبان بھی ہیں فیس بک کے معروف لکھاری سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور لوگ واہ یا آپ کی کہتے ہیں فیض نگاہ بھی کہتے ہیں بہرحال میں نہیں کہوں گا مظہر حسین بوزلہ صاحب. تو کیسے ہیں سر آپ؟ آپ سنائیں کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. دبئی گئے تھے آپ؟ جی جی. کیسا وزٹ رہا آپ کا؟ بس وقت گزاری کر کے آ گئے. کیوں اتنی جلدی؟ جانے کی بھی جلدی تھی اور آنے میں بھی جلدی تھی. بس یہاں پہ کچھ سچویشنز ایسی بن نہیں رہی تھی تو میں نے سوچا ٹرائی کرنی چاہیے, لیکن وہاں پہ پاکستانیوں کو تو خاص طور پہ اچھا نہیں سمجھا جاتا. پھر اوور آل دبئی ڈاؤن فالنگ میں جا رہا ہے, تو بجائے وہاں پہ رہ کے مزید پیسے خرچ کریں, اپنے جیب کو خالی کریں, بہتر تھا کہ واپس پاکستان آ جائیں. مطلب روزگار وہاں پہ ہے لیکن وہ اتنا اچھا نہیں ہے جس طرح پاکستان. روزگار ہے ہی نہیں اصل میں. دبئی جابس کی منڈی تو ہے ہی, ان یہاں سے جو لوگ وزٹ کرنے جاتے ہیں ان کی بھی بہت بڑی منڈی ہے. یہاں پہ آپ جب جاتے ہیں یہاں سے کوئی 1-1.5 لاکھ روپیہ آپ صورت میں آپ کا لگتا ہے پاس بک, مطلب ویزا ٹکٹس. وہاں پہ آپ نے 3 مہینے رہنا ہے, ان کو کچھ نہ کچھ دے کے آنا ہے. تو آپ کی جاب ہو نہ ہو ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا. انہوں نے ایک ہائپ کریٹ کر دی ہے کہ ہم بہت بڑی چیز ہیں, آئیں دیکھیں. لوگ جاتے ہیں ذلیل ہو کے واپس آ جاتے ہیں. اچھا مظہر, کیا سمجھتے ہیں کہ لازم ہے کہ پیسہ ہو تو انسان کو زندگی گزارنی چاہیے؟ پیسہ انسان کی زندگی میں بہت اہم ہے. میری رائے میں اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ اپنی بہن کے لیے دوپٹہ خرید سکتے ہو, بھائی کے لیے بیٹ فٹ بال خرید سکتے ہو, بوڑھے باپ کی لاٹھی بن سکتے ہو, ان سینس آف ان کو سپورٹ کرنے فائنینشلی, یا اگر ضعیف ہیں تو لاٹھی بھی خریدنی پڑتی ہے. والدہ کے لیے کوئی چیز اگر آپ کو چاہیے, وہ بیمار ہوتی ہیں ہاسپٹل میں آپ نے جانا ہے, تو پیسہ چاہیے. پیسہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے. نہیں کبھی آپ دور دراز علاقوں میں پہاڑوں میں مطلب دیہاتی آپ کا بیک گراؤنڈ ہے میرا بھی, وہاں اگر آپ نے وزٹ کیا تو لوگوں کی زندگی کو دیکھا ہوگا تو ان کو میرا نہیں خیال کہ ان کو اتنا پیسہ ضرورت ہے. وہ ایک مینا روی کا معاملہ ہوتا ہے, وہ بھی زندگی گزار لیتے ہیں. مینا روی کا معاملہ نہیں ہوتا, ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو سمجھا لیتے ہیں جو چیز ہمارے پاس نہیں ہے ہم خود کو قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ چلو خیر صبر شکر کرنا چاہیے. یہ صبر اور شکر جو ہے یہ بیسیکلی ہمارا بیڑا غرق کر دیتا ہے. دنیا میں دو طرح کی سوچیں یا تھیوریز ہیں. ایک تھیوری یہ ہے کہ آپ پیسے بچاؤ اور اس سے اپنی ضروریات پوری کرو, آگے آنے والے فیوچر پلان کرو. دوسری تھیوری یہ کہتی ہے کہ آپ جتنا زیادہ خرچ کرو گے پیسے کی بھوک اتنی بڑھے گی اور آپ اس سے ڈبل ارن کرنا شروع کر دو گے. نہیں یہ تو آپ کی ضروریات بن گئی ہے, مطلب یہ کہ مادیت پرستی کا دور ہے. ہماری زندگی میں یہ چیز ضرورت نہیں تھی, مطلب بنیادی ضروریات تو وہی ہے کہ روٹی کپڑا مکان چھت یہ چیز, لیکن کچھ چیزیں ہم نے ضرورت بنا لی. کیا نہیں ضرورت؟ اب دیکھیں نا, ایک گاؤں میں ایک بندہ رہتا ہے, کسان ہے, ٹھیک ہے, وہ مویشی پالتا ہے قربانی کے لیے. اب وہ بیچے گا تو قربانی ہوگی, پیسے ہوں گے تو قربانی ہوگی. نہیں اگر نمازی ذرا دیکھتے ہیں کہ یار نا ہچکچاتے ہیں کہ گھر میں پڑھ لیتے ہیں, عمرہ کرنے چلے جائیں, حج کرنے چلے جائیں, وہاں بھی آپ کو پیسے چاہیے. تو جب عبادات پیسے سے ہوتی ہیں تو ضروریات میں پیسہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ نہیں وہی تو, اگر مساجد میں پیسے کی اب ضرورت بن چکی ہے اس دور کی, صاف ظاہر ہے وہ وہی بندے کی میری بھی ضرورت ہے آپ کی بھی ضرورت ہے. جب وہ مسجد میں نہیں مجھے ملے گا اے سی, یا مجھے آفس میں اے سی بھی نہیں ملے گا, گھر میں بھی نہیں ملے گا, تو مجھے تھوڑی سی اس سے پریشانی ہوگی. تو میں صاف ظاہر عبادت بھی اس جگہ بھی جا کروں گی جہاں پہ میری کچھ نہ کچھ وہ چیزیں جو مجھے اٹریکٹ کرتی ہیں یا میری ضرورت ہے. بات اصل میں آپ کی اور میری نہیں ہو رہی, ایز اے ہول پوری سوسائٹی کی ہو رہی ہے. مطلب ہم وہی ہیں نا, انسان ہے اسی معاشرے کی. نہیں ایز اے انڈیویجول میں کہوں گا کہ مجھے یہ چیز پسند ہے یہ چیز پسند نہیں ہے, پوری سوسائٹی اس سے بالکل ڈفر کر سکتی ہے. مارکیٹ ہے, منڈی جو ہے, جو پیسہ آنا اور جانا ہے وہ ایز اے ہول کاؤنٹ ہوتا ہے. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ میں اے سی کے بنا سو لوں گا یا بنا اے سی والی مسجد میں چلا جاؤں گا تو پوری دنیا بھی ویسے ہی کرے, اے سی بکنا بند نہیں ہوگا.
अच्छा, अक्सर आपकी तहरीरों से ऐसा लगता है कि जो सेक्स है वो इंसान की वैसी ही बुनियादी जरूरत है जैसे रोटी है, तो ये मतलब क्या समझते हैं आप? मतलब आपका तो ये व्यूज ऐसे ही मुझे लगे। पहला इंसान जब पैदा हुआ तो उसको रोटी उसके पास थी या नहीं थी, लिबास था या नहीं था, सेक्स था। और आखिरी इंसान जब मर रहा होगा तब भी उसके पास कम से कम सेक्स जरूर होगा। हम अब जो इकदार लेते हैं या जो प्रैक्टिसेस कॉन्सेप्ट्स लेते हैं सेक्स के अच्छे या बुरे होने से, वो या सोसाइटी से लेते हैं या मज़हब से लेते हैं। नेचर की तरफ आप चले जाएं, पेड़ पौधे पोलिनेशन होती है उससे वो बनते हैं, तो कायनात भी एक ऑर्गेज़म है, ऑर्गेज़म हो रहा है, कायनात फैल रही है। तो आप इतने बड़े जो है एलिमेंट को सोसाइटी से कैसे निकाल सकते हैं? रद्द नहीं किया जाता, लेकिन ये वो जरूरत नहीं है जिस तरह रोटी की होती है। अगर इंसान तीन वक्त की रोटी नहीं होती उसे मिल रही तो वो सेक्स की जानब इतना नहीं जाएगा जितना वो रोटी कमाने के चक्कर में रहता है, और रोटी जितना उसकी जरूरत है पेट भरने के लिए ये ज्यादा है, एक ज्यादा है। ऐसा लगता है कि तहरीरों में आपकी जो उसमें जो व्यूज होते हैं, जो तहरीर होती है, ऐसा लगता है कि सेक्स रोटी से ज्यादा भी मोर है। आप होटल में खाना खाने जाते हो, जाते हैं 200 रुपए का खा लेते हो, गर्लफ्रेंड को बुलाते हो 2000 लग जाता है, किसी जिस्म फरोश औरत को बुलाते हो नाइट के लिए 20,000 लग जाता है, तो ये तो रोटी से ज्यादा बढ़ गया फिर। नहीं, अब सब लोग तो नहीं बुलाते ना। नहीं बुलाते, लेकिन बुलाते तो है ना। नहीं बुलाते ना, हिलाल तरीके भी तो है ना। कौन से हिलाल तरीके? निकाह हिलाल है मदरसों में? नहीं, मदरसों में तो वो भी तो काम गलत है। क्या मदरसे में है कोई तजुर्बा आपका? बचपन में हो गया हो तो कुछ कह नहीं सकते। नहीं, गए हैं मदरसे में? नहीं। मस्जिद में? हाँ मस्जिद में। वहाँ भी तो कोई ऐसा मसला नहीं हुआ। अच्छा, आप मुआशरे को किस निगाह से देखते हैं? मतलब सबको सेक्स की जरूरत है, फिक्री शऊर की या इल्म की या किसी और चीज़ की? हमारे अपने जो सोसाइटी है हमारी पाकिस्तान में, सबसे पहले तो इंसान को बुनियादी चीज़ों की ज़रूरत है, रोटी कपड़ा उसके जो बेसिक नेसेसिटीज हैं, उसके बाद सेक्स। एक बंदा जो फ्रस्ट्रेटेड है 24 घंटे उसने लड़की या लड़के के बारे में सोचना। आप आज किसी भी घर के अंदर दाखिल हो जाएं, आपको मतलब 10-12 साल से बड़ा जो भी बच्चा है, लड़की है या लड़का, उसके हाथ में मोबाइल है, वो किसी ना किसी तरह से क्रॉस जो वो है अपोजिट जेंडर उसके साथ करेक्ट है, सब कुछ हो रहा है। आपने आपके मुताबिक 3 शादियां की? 2 तीसरी भी होने इंशाल्लाह। वो दोनों शादियां नाकाम हुई, मतलब क्या समझते हैं कि वो आपने जो लिखा था उसमें तो यही था कि आप उसमें बेकसूर थे? नहीं, बेकसूर कोई भी नहीं होता। क्या ये गलती आपकी तरफ से नहीं हुई होगी? ये क्यों नहीं होती? अगर कोई भी इंसान ये कहे कि मैं बिल्कुल इनोसेंट हूँ और मेरा जो रिएक्शन हुआ उसमें किरदार नहीं है, तो ये झूठ होता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि मेंटली अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पाती। मेरे दोनों केसेस में मुआशियात सबसे बड़ा फैक्टर था, मेरी दोनों मिसेस मुझसे बहुत ज़्यादा डेवलप थी। जब भी क्लैश होता पैसे को लेके होता, मतलब अगर हमारा घर है, बीवी का घर है, क्लैश होना, उसने घर को ताले लगाने, पेशावर चला जाना, तो अब एक गांव देहात का मर्द टिपिकल माइंड, उसने कहा ठीक है घर संभालो, काटो इसे। आपका जो बैकग्राउंड है वो देहात से है, क्या वहाँ पे शादी आपकी नहीं हो सकती है, या वहाँ पे खुद ही क्यों नहीं हो सकती? शादी हो सकती है, जैसे मैंने पहले कहा कि आपके हर एक चीज में जो भी आप करते हो, डिजायर है आपकी या कोई भी प्रैक्टिस है, उसमें पैसा लगता है। मेरा खानदान एक जिम्मेदार खानदान है, छोटे से छोटा जो भी जो घराना है हमको निकाल के वो को 5-10 एकड़ मुरबा, 2 मुरबे, 10 मुरबे उनकी ज़मीनें हैं। अब उस ख़ानदान की लड़की से शादी करने के लिए, वो अगर सबसे छोटी फैमिली की लड़की है तो वो 1-2 एकड़ तो लेके आएगी हिस्से में। अब 1-2 एकड़ का मतलब है 20 लाख से 40-50 लाख रुपया।
मेरे पास बदले में देने के लिए क्या? नहीं, क्या किसी ने ऐसी डिमांड की है वहां? होती है खानदान नहीं, आप अमूमी तौर पे ऐसे नहीं कह सकते खानदानों में, गांव देहात में। पहली बात तो हर फैमिली का पैटर्न शादी ब्याह का, फौतगी का थोड़ा डिफरेंस होता है। उसके अलावा पैसा बहुत ज्यादा मैटर करता है। कितने तोले सोना दिए, कितनी जमीन लिखवाई जा रही है। इवन के देहात में पता नहीं आपके साइड पे क्या रिवाज है, बकायदा चार पंजा बिछाई जाती हैं बाहर और जोड़े रखे जाते हैं कि इतने जोड़े फलां तरफ से आए हैं। मेकअप किटें रखी जाती हैं, लड़के को बाइक दी है, गाड़ी दी है, कुछ भी दिया। ये चीजें गांव में बहुत मैटर करती हैं। नहीं, ये जो है ना, ये रस्म और रिवाज थोड़े से हैं, मिलते जुलते हैं पंजाब को। जब मैंने भी देखा है, जब भी हैं पंजाब के मुख्य एरिया से, तो बजाय इसके कि मैं वालदैन के ऊपर बोझ बनूं, जाहिर बात है शादी होनी है, फैमिली ने इकट्ठा होना है, सौ मसले मसाइल ना। जब आपके घर के माशी हालात ठीक नहीं है तो आप क्यों एक जो है वो क्या कहते हैं वेलने में बाजू घुसेड़ने की कोशिश करें। अपना करो बस, ठीक जहाँ दिल करे। 5,000 में शादी हो जाती है। पीर मसल तो बोला के साथ दोबारा हाजिर हैं, तो उनसे मजीद सवाल पूछते हैं। अच्छा पीर मसल तो बोला, ये बताएं कि प्रोफेशनल लाइफ काफी अरसा हो चुका है, मतलब जहाँ तक आप ध्यान करते रहते हैं सोशल मीडिया पर, तो मतलब ऐसा लगता है कि नाकामी की तरफ जा रहे हैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी। एक ऐसा बच्चा जिसके पास पाने के लिए कुछ नहीं होता, मैट्रिक के बाद घर से भागा, लाहौर आया, पार्कों में सोया, फुटपाथों के ऊपर सोया, दरबार से लंगर लेके खाए, मैट्रिक जैसे तैसे वापस गया, मैट्रिक से पहले भी भागा था, फिर वापस आया, यहाँ पे अपने खानदान के साथ रह रहा था। फैमिली थी एक रिश्तेदारों की, उन्होंने कहा था कि हम आपको पढ़ाएंगे। आया, उन्होंने चोरी का इल्ज़ाम लगा दिया उसके साले ने, बेसिकली वो पैसे वैसे चुराए थे, बाद में पकड़ा गया, लेकिन इल्ज़ाम तो लग गया। वहाँ पे रहना मेरे लिए, मेरी अना को ठेस पहुँचाता था। मैं वहाँ से कराची भाग गया। अब एक ऐसा बच्चा जिसने पाक पतन शहर के अलावा और कोई चीज़ देखी नहीं है, उसने ज़िंदगी में पहली दफ़ा ट्रेन देखी चढ़ के, वैसे तो पटरियों पे आती जाती देखते हैं, कराची पहुंचा। अब वहां पे करना क्या है? कोई वहां पे रिश्तेदार बैठे हैं, दौलत का भंडार है कि वहां पे जाऊंगा अय्याशी कर शुरू कर दूंगा। एक रिश्तेदार थे, उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड में भर्ती करवा दिया। कोई 2 से 3 साल गालिबन मैंने वो जॉब की, कुछ हो नहीं सकता था। सिक्योरिटी गार्ड की 3500-3600 या 3800 रुपये सैलरी थी। तो मैंने कंपनी के ऑनर से बात की कि आप यही जॉब मुझे परमानेंट कंपनी की तरफ से रखवा दें, रात की ड्यूटी है मेरी, सैलरी भी कुछ ऑब्वियसली बढ़ेगी क्योंकि पहले थर्ड पार्टी की तरफ से हूँ। तो उन्होंने कहा कि जी हम ऐसा करते हैं, मैं आपको अपने घर पे रख लेता हूँ, मैं अकेला होता हूँ, मैं आपके तमाम एक्सपेंसिस भरूँगा, पे करूँगा, आप जितना पढ़ना चाहते हैं पढ़ें। दाखला लेने लगा, लेकिन जो कंपनी का डायरेक्टर था उसने कोई ऐसे कलमात अदा किए कि भीख मांगना, ये वो इस टाइप के। मैंने तो जॉब मांगी थी, मैंने वो डॉक्यूमेंट्स फाड़ के उसके मुंह पे मार दी, नौकरी चली गई। फिर एक और जगह पे सिक्योरिटी गार्ड की ही जॉब शुरू की। तो बेसिकली कैरियर काउंसलिंग कौन करेगा आपकी, वही जॉब एक और कंपनी से दोबारा शुरू कर दी। वहाँ भी बस काम चलता रहा। एक फैमिली थी, उन्होंने कहीं देखा, कहीं मेल मुलाकात हुई, उन्होंने प्रपोज किया, मैंने कहा ठीक है कोई मसला नहीं। शादी की डेट फिक्स हो गई 26 जनवरी 2006 मजाक मजाक में लड़की फोन के ऊपर सारी रात, अब मंगेतर है जी 6-7 दिन बाद शादी है, आपने कभी पी है, मेरे सर की कसम ये वो। मैंने कभी झूठ तो मैं बोलता नहीं हूँ, एक दो दफ़ा चखी है दोस्तों ने ऐसे ही, मुझे पता नहीं था, उन्होंने चखा दी। मैंने कहा ये क्या, तो उन्होंने कहा शराब। मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा इससे ज़्यादा मुझे पसंद नहीं, उस वक्त तक पसंद नहीं थी मुझे।
انہوں نے انکار کر دیا. اب نہ تو تعلیم کنٹینیو ہو پا رہی ہے, شادی کا سلسلہ بننے جا رہا تھا, ادھر بھی وہ ٹھیک ٹھاک ویل آف لوگ تھے, میرا یہی مائنڈ تھا کہ میں آگے پڑھوں گا. ٹوٹا ہوا دل, اینگری ینگ مین واپس آیا گاؤں میں. اب سارا دن کھانا کھایا ہے, کھایا نہیں کھایا نہیں کھایا. والد صاحب یہ اداسی دیکھ کے پریشان ہو گئے. انہوں نے کہا بھائی کہ تم لاہور میں ایک ان کے جاننے والے تھے, ان کے پاس رہے جو ان کا کمپوزنگ کا کاروبار. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں یہاں پہ آ گیا. چار پانچ دن, ہفتہ مہینہ میکسیمم, کچھ اتنے ہی دن تھے. تو میں نے کی بورڈ کے اوپر اردو تھوڑا بہت اور انگلش تھوڑے سیدھے کر لیے. کورل ڈرا استاد ہمارے حافظ صاحب ہیں, ان کو آپریٹ کرتے دیکھتا تھا. ڈبہ لگانا لگایا نہیں تھا, لگاتے کیسے ہیں یہ دیکھ لیا تھا. اب وہ استاد تھے, بزنس اتنا اچھا نہیں تھا کمپوزنگ میں, کتنے پیسے بچ جاتے ہوں گے. وہ 20-30 روپے ہمیں ملتے تھے ڈیلی. اب اس سے ہر چیز تو نہیں ہو سکتی, کھانا ہوٹل کے اوپر لگا ہوا تھا. رستے میں گلی, ایک گلی یا دو گلیاں چھوڑ کے بینر لگا ہوا تھا, گرافک ڈیزائنر کی ضرورت. اب میری بلا جانے گرافکس کے ہیں, ڈیزائنر کے ہیں. میں نے جا کے کہا جی مجھے جاب چاہیے. انہوں نے کہا کام کر لیں گے. میں نے کہا جی کر لوں گا. سامنے کمپیوٹر پڑا ہوا تھا, انہوں نے کہا ایک اسٹینڈی جو کھڑی کرتے ہیں فلیکس کی وہ بنا دیں. دکان کا نام تھا, 3 حروف پہ مشتمل تھا. اور انہوں نے کہا یہ لکھیں. اردو مجھے آتی تھی, میں نے ٹائپ کیا, یہ بھی پتا تھا کورل ڈرا میں پیسٹ, کنٹرول بھی پیسٹ ہو گیا. ڈبہ لگانا میں نے دیکھ لیا تھا, ڈبہ لگایا, کلر کے اوپر کلک کیا, فل ہو گیا, اس کے اوپر رکھا, دکھا دیا. انہوں نے کہا جی اوکے. سیلری کتنی لیں گے؟ میں نے کہا جو آپ دے دیں گے میں لے لوں گا, لیکن میرے پاس رہائش اور کھانے کا مسئلہ ہے. انہوں نے کہا جی کوئی مسئلہ نہیں, کھانا بھی ہم دیں گے اور رہائش بھی ہم دیں گے. ان کا ایک ٹوٹا ہوا گودام تھا, اس کا ٹاپ فلور کے اوپر, ٹاپ تو نہیں مطلب دو ہی فلور تھے, ایک نیچے اور ایک اوپر, ایک چھوٹا سا کمرہ اور باتھ روم بنا ہوا تھا 6x6 کا, لیکن وہ کبھی استعمال نہیں ہوا. میں ایسے دل کو سمجھاتا ہوں, اس کے اوپر کارپیٹ ڈلا ہوا تھا, وہ میرا کمرہ تھا, واش روم. سیکس مطلب ایسے آتا ہے, سالوں واش روم میں سو کے. وہ رہائش تھی میری, بس 4000 سے کام سٹارٹ ہوا آہستہ آہستہ, 1000 بڑھ گئی, 2 بڑھ گئی. 2016 تک میں نے وہیں پہ جاب کی. اسی دوران میں نے دوبارہ تعلیم سٹارٹ کی, انٹر کیا, گریجویشن کی, ماسٹر اس وقت چل رہا تھا. تھیسس کے لیے مجھے 20 دن چھٹیاں درکار تھیں. 13 سال کا, یہ 12-13 سال کا تعلق چھٹی مانگی, کبھی چھٹی نہیں کرتا تھا, عید پہ جاتا تھا بس. باس نے کہہ دیا کہ یا پڑھ لو یا کام کر لو, ضدی انا پرست. میں نے کہا میں پڑھوں گا. دراز کھولی, پرس جیب میں ڈالا, اسلام حساب بھی نہیں کیا, آنڈا بیچا, اسلام آباد چلا گیا. وہاں پہ تھیسس کی ورک شاپس اٹینڈ کی, ٹاپک لیا. تو ایک دوست کہہ رہے تھے کہ کراچی میں ان کے کچھ جاننے والے ہیں, ان کا امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس ہے, تو آپ وہاں پہ آ جائیں, 50+ آپ کو سیلری دیں گے. یہاں پہ میں 30-35 لے رہا تھا, پہلے 30 تک لے رہا تھا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, اچھی اپرچونٹی ہے. میں نے وہاں پہ تھیسس میں لاہور کے بجائے یا اسلام آباد کے بجائے, پھر میں رہ رہا تھا اسلام آباد رہنے کا تھا. وہاں پہ چند دوستوں نے کہا یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, لیکن جتنی سیلریز آفر ہو رہی تھی 20,000-25,000, کراچی میں 50 آفر ہوئی, وہاں چلا گیا. اور وہاں پہ پہنچا, جو نمبرز مجھے دیے گئے تھے بند, پتا چلا جی عمرے پہ گئے ہوئے ہیں, عمرے کے بعد بھی بند. میں نے کہا حج نہ آ جائے, اس سے بہتر ہے پہلے سے پہلے کچھ کیا جائے. ایک دوست ہیں ہمارے سنام اللہ گوندل صاحب, ان کی ایسی رینڈملی کال آ گئی, تو جی آپ کے ساتھ کھانا کھانا ہے. میں نے کہا بالکل. بورڈ بیسن کے اوپر کھانا کھا رہے تھے بیٹھ کے, تو پوچھتے ہیں جاب وغیرہ کیسا کام چل رہا ہے. میں نے کہا کون سی جاب؟ تو کہتے ہیں 2-3 مہینے ہو گئے ہیں کچھ کر نہیں رہے. میں نے کہا نہیں. خیر انہوں نے کہا کہ سی وی بھیجے. سی وی بھیجی, ان کے کچھ دوست تھے آگے جانے والے, ان کی کمپنی تھی کریڈٹ ریٹنگ کی, وہاں پہ گرافک ڈیزائنر کے طور پہ دوبارہ جاب ہوگی. 10 مہینے وہاں پہ رہا, تھیسس کمپلیٹ کیا اپنا. اب ڈیلی میری ڈیوٹی تھی, صبح آفس جانا ہے 9 بجے, سارا دن بیٹھنا ہے,
चैटिंग करनी, फेसबुक देखनी या कोई ब्लॉग लिख लेना, मुझे शर्मिंदगी होना शुरू होगी मैं यहाँ पे, क्योंकि रेफरेंस था वो भी गिल्ट बार बार तंग करता। लेकिन जो काम जिसके लिए बुलाया गया था वो काम वहां पे नहीं था, काम नहीं था वो, एक डेकोरेटेड वैकेंसी मेरे लिए निकाली गई थी। काम था, ये नहीं था कि काम नहीं था, लेकिन काम ऐसे था कि दिन में एक डॉक्यूमेंट, वो मैंने उसको सिर्फ कंपाइल करके एक्सपोर्ट करना है, और वेब के ऊपर जाने के लिए लड़की अलग से है। हफ्ते में एक डॉक्यूमेंट आ गया, कोई प्रोफाइल आ गई महीने बाद, तो 10 महीने फारिग रह रहे कि मैं बोर हो गया। लाहौर की एक हसीना थी, खुदा ने जन्नत में जगह नसीब अता फरमाया आजकल अल्लाह पता है, तो उन्होंने कहा कि आप वो पैगाम सुन रहे हैं जो भी है लाहौर आ जाए, पहुंच जाएगा, हम यहाँ पे एंजॉय करेंगे, आ चुके हैं वापस, बिजनेस करते हैं ये वो। मैंने कहा ठीक है, मैंने आओ देखा ना था, कॉल की, हाँ जी लाहौर की टिकट, उन्होंने कहा है जी, वालदा मेरी उधर भी मुकीम थी, हाँ सिस्टर के पास उनके यहाँ बेटा हुआ था, तो अम्मी को मैंने कहा मेरी पैकिंग में मदद करे, उनका क्या हुआ, मैंने कहा बस मैं लाहौर जा रहा हूँ, क्यों, मैंने कहा बस दिल नहीं कर रहा मेरा, बैठे लाहौर आ गए, लाहौर आए तो खैर से वो नंबर भी बंद हो गया। खैर एक दोस्त के ताहिर के रेफरेंस से एक तालीमी इदारे में जॉब हुई, वो भी एज अ ग्राफिक डिजाइनर, 35,000 रुपया सैलरी लगी, वहां 40 थी कराची में, एक साल वो किया, डिपार्टमेंट्स का भी इधर भेज रहा है, मतलब एडिटिंग मैं कर रहा हूँ वीडियोस की, वीडियोस बन रही हैं उनकी डायरेक्शन मैं कर रहा हूँ, कंपोजिंग मैं कर रहा हूँ, कोई 10 बंदों के काम मैं ले रहा हूँ, नाम उनके हो रहे हैं, और जो भी नजला होता है वो मेरे ऊपर। तो फिर एक हेड साहब थे वो चेंज हुए, एक लड़की को किसी वजह से जो मुझसे मोस्ट जूनियर थी, जिसको फोल्डर बनाना भी नहीं आता था, जिसको मुझसे मोहब्बत थी, हाँ, तो उसको प्रमोट कर दिया गया, पेड़ का दिमाग घूम गया, मैंने फटा डाल दिया। तो फिर वहाँ भी इसी वजह से, क्योंकि मैंने बहुत हंगामा वगैरह किया वहाँ पे, उन्होंने डिपार्टमेंट मेरा चेंज कर दिया, वहाँ पे काम पसंद नहीं था मुझे। आपने बताया कि फुटपाथों में भी सोया हूँ, पार्कों में भी सोया, वैसे ऐसे किससे जो कहानियाँ हमें मिलती हैं मीडिया के जो लोग हैं, मतलब ऐसे काफी नाम हैं, आपको भी होगा आपने भी सुने, उनकी भी ऐसी तारीख है, जैसे तारिक अली साहब हैं, वो लाहौर की सड़कों पे सोते रहे, मतलब उन्होंने एक नाम बना लिया, उन्होंने मेहनत की है। मेरा ख्याल है कि अगर आपका क्या ख्याल है उस बारे में, आपने क्या मेहनत नहीं की? मेहनत तो जी गधा भी करता है, अपनी सुस्त रवि का मुजाहरा किया, क्योंकि ये दौर जो है ये तो दौर चेंज है, मीडिया का दौर है, हर किसी के पास पता नहीं कितने बतेरे चैनल खुल चुके हैं, बहुत सारे इदारे ऐसे खुल चुके हैं मीडिया के, स्टडी भी मीडिया की थी, उसके बाद भी कहीं पे कोई चांस नहीं मिला, अच्छे कंटेंट राइटर भी हैं, अच्छे राइटर भी हैं, क्या कोई चांस मिला नहीं, चांस अवेल आपकी BMW की तरह? नहीं मेरी BMW, मैंने तो कोई खास ऐसी मेहनत की, तो आपने फिर मेहनत नहीं की? नहीं मैंने नहीं, कमाल है। नहीं की। तो ये इंटरव्यू लेने तक कैसे पहुंचे? ये तो बरसगीरी माशरे में जिसको हम तरक्की कहते हैं, वो या तो हादसाती होती है या सनफी होती है, ठीक है, या फिर आपके कॉन्टेक्ट्स लड़ जाते हैं, लोग उसको मुकद्दर कहते हैं, मैं उनको कॉन्टेक्ट्स कहता हूँ। मैंने कभी फरिश्ता नहीं देखा डोर के ऊपर आया हो, उसने खटखटाया हो और पीर जी के हाल चाल चाय शाय पिए, गपशप लगाई, जपी छपी गया, ऐसा कुछ नहीं होता। आपके दोस्त होते हैं, आपके कॉन्टेक्ट्स होते हैं, आपका हल्का है बाप जितना वसी होगा, वो जितना बाअसर होगा, आपको फलने फूलने के उतने ही मौके मिलेंगे। एक कॉन्ट्रैक्टर है, वो बंद कमरे में जाके बैठ जाएगा, उसके पास कॉन्ट्रैक्ट्स कहाँ से आएंगे? ये लोग जो बड़ी बड़ी पार्टीज करते हैं, लाखों करोड़ों रुपया उसके ऊपर खर्च करते हैं, वो इसीलिए करते हैं कि नए नए लोग मिले, घंटा गपशप हुई, कारोबार की बात निकल आई, सौदा हो गया, 1 लाख लगाया था 5 लाख मुनाफा मिल गया। तो मुकद्दर वगैरह कुछ नहीं होता, आपके ताल्लुकात आपको ऊपर लेके जाते हैं, आपके दोस्त अहबाब आपको ऊपर लेके जाते हैं।
गांव का एक ऐसा बच्चा जो अगर गांव से ना भागता तो आज भी कपास की गोड़ी कर रहा होता, लोगों के दिए हुए कपड़े पहन रहा होता, गंदम काट रहा होता। शुक्रगुजार हैं। पहले दो प्रोग्राम्स के अंदर जो था वो पीर साहब का जो है उनका बेसिक बैकग्राउंड और उनकी एजुकेशन, उनकी प्रोफेशनल लाइफ भी थोड़ी डिस्कस हो चुकी थी। अब जो है वो आप ये कह सकते हैं कि इस प्रोग्राम का, इस इंटरव्यू का सबसे थोड़ा टफ जो है वो टॉपिक जो हम स्टार्ट करना चाह रहे हैं, और वो टॉपिक ये है कि पीर मज़हब मज़हब बेजार क्यों है। अस्सलाम वालेकुम जी। नहीं, मज़हब बेजार तो कोई नहीं होता। बेसिकली मज़हब दो किस्म का है। जी जी। एक मज़हब वो है जो आसमान से उतरता है, दूसरा मज़हब वो है जो हमें बताया जाता है। ठीक। अब हम ये नहीं, हमारे पास कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है, कोई ऐसी सीढ़ी नहीं है कि हम सीढ़ी लगाएं डायरेक्ट आसमान पे पहुंचे और खुदा से पूछें जी इसके बारे में क्या हुक्म है। हमें गांव का मौलवी बताता है कि आपने ये करना है। पीएचडी लेवल के बंदे, डॉक्टर लेवल के बंदे, एक मैट्रिक या अंगूठा छाप बंदे के सामने सर झुका के बैठे होते हैं, वो कहता है फलां को मार दो, कहते हैं जी आमीन। वो कहता है जी फलां चीज हराम है, कहते हैं जी आमीन। तो जब ये सारे मामलात होंगे तो इसको दीन जब समझा जाएगा तो एक इंसान जो सोच रखने वाला है या सवाल करने वाला है वो इन लोगों से बेजारी करेगा, दीन से बेजारी नहीं करेगा। सही। तो आपके कहने का मकसद ये है कि आप मजहब इजहार बिल्कुल नहीं है, बेसिकली जो मजहब के ठेकेदार हैं आप उनके खिलाफ हैं। ये ठेकेदार, अगर सिर्फ ठेकेदार ही हो तो बात भी थी, कोई ठेकेदारों के ठेकेदार दर ठेकेदार दर ठेकेदार है। अब देखिए ना, अगर किसी को डिवोर्स का मसला है, अगर वो सुन्नी है तो उसको हलाला कराना पड़ेगा। ठीक है। वो क्या करता है, अहले हदीस के पास चला जाता है, स्विच हो जाते हैं। अगर अहले हदीस है उसको कोई और फेवर चाहिए, वह लड़की के पास चला जाएगा या सुन्नी के पास चला जाएगा। तो यहाँ पे छोटी छोटी बहुत सारी ब्रांचेज हैं, दुकानें बनी हुई हैं। अब इन दुकानों से हमें हमारे पसंद का, नहीं तो कम से कम जायज जो हमारा हक है, वो माल मिलता है नहीं मिलता ये तय कौन करेगा। ठीक है। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि आप बेसिकली मजहब बेजार नहीं, आप मसलक बेजार हुए। नहीं, मैं मजहबी बेजार। मजहबी मसलकी बेजार है। मजहबी बाजार। मजहबी बाजार। ठीक है। अच्छा, अगर आप इसी तरह हम देखते हैं तो क्या आप को खुशी होती है अपने इन जो आपके अकायद हैं या आप जिनको जिनके ऊपर आप जिनको आप समझते हैं कि ये बिल्कुल ठीक हैं उनको तरवीज करते हुए आपको बहुत ज्यादा खुशी महसूस होती है, या आप लोगों को टीज करने के लिए ये काम करते हैं? नहीं, मेरे ख्याल में दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान जो ये समझता है कि जो मेरे अकायद हैं वो ठीक हैं तो उसको इखलाकी तौर पे फौत हो जाना चाहिए। ठीक है। मुकम्मल जात सिर्फ खुदा की होती है। ठीक है। या जो उसके बरगजीदा बंदे हैं अंबिया कराम उनकी होती है। मसला ही, फसाद की जड़ ही यही है कि आज हमारा छोटे से छोटा मौलवी, बड़े से बड़ा आलम, एक हजाम से लेके एक वजीर आजम तक ये समझ बैठा है कि सिर्फ मैं ठीक हूँ। अब देखिए ना, अगर आप मजाहब की तारीख पढ़ें तो आपको पता चलता है कि दुनिया में 4200 मजाहब हैं तकरीबन। हर मजहब में तकरीबन खुदा का तस्वुर अलग है। ठीक है। सिर्फ हिंदुइज्म में 33 करोड़ देवी देवता हैं और वो अपने हर देवी या देवता को खुदा या उसका अवतार मानते हैं कि पूरे इख्तियारात हैं उनके पास। एक खुदा कहता है हमारी सोसाइटी में, जो खुदा कहा जाता है जिसको हम मानते हैं, क्योंकि हम प्लेट में रख के दिया गया मजहब में, हमें यही पता है कि मुसलमान के घर पैदा हुए सुन्नी के घर पैदा हुए तो सुन्नी है, शिया के घर पैदा हुए तो शिया। ठीक है। अब खुदा ये कहता है कि मैं उस शख्स को पसंद करता हूँ जो तहकीक करता है। तुम्हारे पास कोई भी शख्स कोई खबर लेकर आए तो उसे खूब खूब तहकीक कर लिया करो, ठोक बजा के, ठोक बजा के। अब एक शख्स अगर खुदा को तलाश करना चाहता है उसका नतीजा सिफर भी निकल सकता है कि कोई खुदा नहीं है। जो वो काबी कहते हैं कि वो तशकीक का मारा हुआ है, तशकीक का मारा हुआ है। अब वो कभी इधर तलाश करता है कभी उधर करता है, जो खुदा हमें मौलवी बताते हैं वो खुदा मुझे नजर नहीं आता। ठीक है। ये कहते हैं कि खुदा बड़ा रहीम और करीम है, दुनिया में फसादात हो रहे हैं, कई सवालात उठ जाते हैं। मिसाल के तौर पे कश्मीर में इतने मजालिम चल रहे हैं, वहां पे सैयदजादियां भी हैं, उनकी इज्जतें भी लुटती हैं। मौलवी कहता है एक दुआ जो होती है वो सात नस्लें ठीक कर देती है, उनकी क्यों नहीं हो रही? हम इधर कहते हैं फलाह बंदे की बद दुआ लगी और मेरा बेड़ा गर्क हो गया। तो
کروڑوں مسلمان کشمیر کے لیے، فلسطین کے لیے روز دعا اٹھاتے ہیں، یا تو ان سب کی دعا ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، یا پھر یہ جس سے مانگ رہے ہیں غلط پرسن سے مانگ رہے ہیں، یعنی کہ وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا وے جو ہے یا ان کی جو ویو لینتھ ہے بیسیکلی، وے تو نہیں بلکہ ویو لینتھ آپ نہیں، میں کہہ رہا ہوں وہ پرسن ہی اس سے نہیں مانگ رہے ہمیں جو خدا بتایا جائے گا، ٹھیک ہے، ہمیں اگر کہا جائے گا فلاں دکان پہ کے پاس جا کے یہ چیز تمہیں مل جائے گی، میں وہاں پہ جاتا ہوں وہاں پہ دکان ہے ہی نہیں، یا اس کا نام چینج ہے، یا وہ چیز وہاں موجود نہیں ہے، موجود نہیں ہے، تو پھر ٹھیک ہو گیا۔ اچھا یہ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر میں اگر دیکھوں تو کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پیر مظہر بودلہ جو ہے وہ ایک ایسا معصوم بچہ ہے جو کہ اپنی جو اس کو بتایا گیا ہے چیز کے بارے میں، کھلونے کے بارے میں، اس کو ڈھونڈ رہا ہے اور اس کو ابھی تک نہیں مل سکا؟ ملنے میں لوگوں کو صدیاں لگ جاتی ہیں، ہمارے پاس کوئی ایسا میکنزم نہیں ہے نا، میں نے ادھر سے آواز دی، ادھر سے خدا میاں نے کہا کہ ہاں جی کیا مسئلہ ہے، آتی ہی نہیں، مجھے کہا گیا نماز پڑھو، میں نے پڑھی، کچھ نہیں ہوا، کہا گیا تہجد میں کھڑے ہو، پوری پوری رات کھڑا رہا، نہیں ہوا۔ اب جو یہ طریقہ بتاتے ہیں اس طریقے سے خدا مل نہیں رہا، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے مجھے دوسرے خداؤں کو بھی ٹچ کرنا پڑے گا۔ یا پھر کرسچن کے پاس بیٹھ کے جب پوچھو گے کہ آپ کی خدا کے بارے میں کیا رائے، تو وہ وہی بتائے گا جو جیزس کی ہے، تو اس کے لیے وہ سچ ہے، نہیں یا اس کو وہ بتائے گا جو کہ اس کے مولوی نے اس کو بتائی ہے۔ اب یہ بات کریں نا، یہ نہ کہیں کہ جیزس کے بارے میں بتائے گا، یہ ایک بتائیں کہ اس کو جو اس کے مولوی نے بتایا، کیونکہ جس طرح اگر آپ بات کر رہے ہیں تو آپ نے یہ بتایا ہے کہ آپ جو بیزاری ہے اس پورے سسٹم کی، یا اس پورے ایک آئسولیٹڈ جو چیز ہے، اس سے بیزاری آپ کی اس لیے ہوئی ہے کیونکہ آپ کو جو مولوی نے بتایا ہے وہ چیز ڈفرینٹ ہے، جو ایکچوئل چیز ہو رہی ہے وہ انٹائرلی ڈفرینٹ ہو رہی ہے۔ ایکچوئل تو پتہ ہی نہیں ہے نا، ایکچوئل تو آپ کو پتہ ہی نہیں۔ اب دیکھیں سعودیہ مطلب خلیج میں رہ کے آیا ہوں میں، سعودیہ کے دوست بھی آتے رہتے ہیں، ملتے رہتے ہیں، وہاں بھی آتے تھے، تو وہاں پہ ان کا جو مذہب ہے، وہاں پہ ان کا جو خدا کا نظریہ ہے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے جو چیزیں یہاں پہ، ایز کمپیئر ٹو برصغیر، ٹھیک ہے، یہاں پہ ہمیں جو بتایا جاتا ہے خدا ایسے ہے خدا ویسے ہے، وہاں پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ تو ایسے ہوا کہ ایک بندہ چاکلیٹ آج سے 400 سال پہلے بناتا تھا، پیٹنٹ کروایا اس نے، اس کی نسل در نسل در نسل وہ چاکلیٹ کا فارمولا چلتا رہا، اور کل کو اٹھ کے کوئی بندہ کہہ دے کہ مجھ سے بہتر یہ چاکلیٹ نہیں بنا سکتا، اگر آپ کو اس چاکلیٹ کا فارمولا چاہیے تو بھلے 10 صدیوں بعد اس گھر کے کسی فرد سے ملے گا۔ اچھا مدر صاحب، کیا ہم جو ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جس معاشرے میں، جس ماحول میں ہم رہ رہے ہیں، اور آپ اسی ماحول کا، اسی معاشرے کا حصہ ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو کس نظر سے لوگ دیکھتے ہیں؟ یہ تو دیکھنے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، میں کسی کو ایسے نہیں دیکھتا کہ مجھے کوئی کیسے آبزرو کر رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ جیسے کر رہا ہے اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتا ہوں، اسی طرح میں بھی کسی کو آبزرو نہیں کرتا، جب میں لوگوں کو آبزرو کرنا شروع کر دوں گا تو میں خود کیا کروں گا، اپنا تو کوئی کام نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، تو آپ کا کام یہ ہونا چاہیے جو آپ کا ٹارگیٹ ہے آپ اس پہ لگے رہو، لوگ کیا کرتے ہیں کیا کہتے ہیں یہ ان کی ثواب دید ہے، خدا ان کو بننا ہے ان کو بننے دیں، وہ کیا کہتے ہیں اے آدم احتیاط لوگوں سے، لوگ منکر نکیر ہوتے ہیں، بالکل، ٹھیک ہے۔ اچھا اگر ہم ایک چیز اس میں میں یہ پوچھوں کہ اگر ہم سوشل میڈیا کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو آپ کی ایک بہت بڑی ایک فین فالوئنگ ہے، اور وہ لوگ کیا دیکھنے کے لیے یا کیا لینے کے لیے پیر مظہر بودلہ کی پیج پہ آتے ہیں، یا اس سے ان باکس میں بات کرتے ہیں، آیا کیا وہ اس سے الہاد کے متعلق بات کرنا چاہتے ہیں، یا وہ اس سے جو مذہب بیزاری کی چیز ہے وہ اس سے وہ کچھ چیزیں اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں، نہ تو میں دین کا دائی ہوں، نہ ہی میں الہاد کو فروغ کرنے کا میں نے بیڑا اٹھایا ہوا ہے، بلکہ میں تو الہادیوں کے بھی خلاف ہوں، زیادہ تر ان کے خلاف لکھتا ہوں، کیونکہ میرا ماننا ہے کہ مذہب انسان اور خدا کا معاملہ ہے، جی ٹھیک ہے، ایٹ دا سیم ٹائم جب آپ ایک نظریہ فالو کرتے ہو جس کو آپ الہاد کہتے ہو، جس کا مطلب ہے ادیان کا رد، کوئی اسپرچل پاور نہیں ہے، تو پھر وہ پارٹی بھی نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، ایسا ممکن نہیں ہے کہ چھانگا سنگھ نام کا کوئی بھی انسان دنیا میں وجود نہ رکھتا ہو اور آپ تھانے جا کے یا عدالت جا کے اس کے اوپر پٹیشن دائر کر دو، جج بلائے گا بھی چھانگا کدھر ہے، آپ کہے گا جی مجھے تو پتہ ہی نہیں کدھر، تو پھر بھائی تم نے کس کیپیسٹی میں کی ہے،
ठीक है, तो उनकी भी ये बात गलत है। अगर आप इल्हाद के ऊपर काम कर रहे हो तो फिर आप लोगों को इस चीज से डाइवर्ट करो ना कि आप दुआ के बजाय, कुछ ना करने के बजाय मेहनत के ऊपर आ जाओ। आपने भी अगर खुदा को ही डिस्कस करना है इल्हाद में रह के, तो फिर आप में और एक मजहबी में कोई फर्क नहीं। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि इल्हादी और मजहबी एक रस्सी के दोनों इंतहाओं के ऊपर है, ठीक है, दोनों ने खुदा को पकड़ा हुआ। ठीक है, यानी कि आप ये कह सकते हैं एक ऐसी मोमबत्ती है जिस जो कि दोनों एंड से जल रही है, जल रही है, यानी कि खर्चा भी दोनों का बराबर हो रहा है और हासिल वसूल भी कुछ नहीं, कुछ नहीं हो रहा। ठीक है, अच्छा अभी इसी के बिल्कुल अगर हम इस जो हमारा ये सेशन है हमारा गुफ्तगू का, अगर हम इसके आखिर में मैं पहुँचता हूँ और मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, क्या मज़हर बोतला जो है खुदा पे यकीन रखता है? कायनात में कोई चीज़ तो ऐसी है जो इस पूरी हस्ती को चला रही है, उसका नाम अल्लाह हो सकता है, उसका नाम ईश्वर हो सकता है, उसका नाम किसी और जबान में कुछ भी हो सकता है। मेरा ये मानना है मेरे साथ जितने भी हादसात होते हैं वहाँ से मुझे कोई ना कोई निकालता है, ठीक, और मुझे बकायदा फील होता है, लेकिन वो कौन है वो कम से कम ये नहीं जो ये बताते हैं, इतना मुझे आइडिया है। कोई गैबी हाथ जरूर है, कोई गैबी हाथ जरूर है। आप उसको किस चीज का नाम देते हैं? खुदा का नाम देते हैं, आप उसको ईश्वर का नाम देते हैं? मैं उसको नेचर कह लेता हूँ। आप उसको नेचर कह, नेचर तो खुदा ही हुई बेसिकली, कुदरत, कुदरत। तो इसका मतलब ये हुआ है कि पीर मज़हर बोतला जो है वो मज़हब बिजार तो है लेकिन खुदा पे भी उसका उतना ही यकीन है जितना कि किसी दूसरे एक रासखुल अकीदा इंसान का हो सकता है। कह सकते हैं, कह सकते हैं जी। सर जैसे कि अभी ऑफ द कैमरा आपसे एक बात हो रही थी तो आप मुझे ये बता रहे थे कि और ख़ासतौर पर लास्ट एपिसोड में जो बात हुई थी कि आप का अकीदा खुदा की ज़ात पे उसी तरह है जैसे कि एक रासखुल अकीदा किसी भी इंसान का मसलक रखने वाले या एक मज़हब एक मजहबी शख्सियत का होता है। तो ये फिर ये चीज़ें कहाँ से आईं? क्या आपने इस्लाम के अलावा किसी और मज़हब को भी स्टडी किया? बचपन ही से मुझे मुख्तलिफ चीज़ों को जानने का बहुत शौक था, तो जब घर से भागा मैट्रिक के बाद तो मुख्तलिफ अदयान के लोगों के साथ मिलने की जो है ना मिलने का मौका मिला, चर्चेस, मंदिर, गुरुद्वारे, कैनवस बड़ा हो गया, कैनवस बड़ा हो गया। तो जैसे जैसे मैं मजहब को पढ़ता गया वो आग मजीद भड़कती गई, इस्लाम को ऑब्वियसली पढ़ा लेकिन जिस तरह से पढ़ा अरबी मुझे समझ नहीं आती, ठीक है, वो मेरी जुबान नहीं, वो तो मेजोरिटी को नहीं आती वो मेजोरिटी, लेकिन एक समझने वाले को कह रहा हूँ ना, ठीक है। तो उसके लिए मैं मोहताज हुआ मुख्तलिफ लोगों की लिखी हुई किताबों का, उनमें बहुत सारी चीज़ें मुझे समझ नहीं आईं, तो मैंने लोगों की दूसरी मज़हब की भी किताबें पढ़ी, मुख्तलिफ इबादत गाहों में भी गया, तो मुझे जो समझ आया कि शिद्दत पसंदी ओवरऑल हमारी जुबान में है, ठीक है, उर्दू जो खिता है या जो बरसगीरी खिता है ये शिद्दत पसंद मौसमों का हामिल है, तो इसमें जितने भी नज़रियात होंगे वो शदीद होंगे। मैंने हर साल एक नया मज़हब चुना, उसको खुद के ऊपर अप्लाई किया, ना सिर्फ अप्लाई किया बल्कि प्रैक्टिस भी किया, उसकी इबादत की कि मैं बिल्कुल वही चीज़ महसूस करूं जो एक क्रिश्चियन, हिंदू, यहूदी महसूस करता है, और उसकी बॉन्डिंग कितनी है मज़हब के साथ, ठीक है, एक्सट्रीम लेवल के ऊपर गया, मुसलमान तो पहले से था। उसके बाद अब मुझे समझ उसके बाद मैंने देखा कि मजाहब तो हैं 42वां मजाहब है, अब इनके बाहर भी कोई चीज़ है जो इनकी जिद हो, हर चीज़ की कोई ना कोई जिद होती है, ठीक है, बिल्कुल ऐसे एक्शन का रिएक्शन भी तो होता है। तो मैंने इल्हाद को पढ़ा, ठीक है, दो से तीन साल ना सिर्फ पढ़ा बल्कि उन लोगों में उठा बैठा अपने नाम के साथ एक मुल्हिद लगाया अंडरस्टैंडिंग के लिए जो मेरा तरीका है वारदात है। तो मैंने जितना शिद्दत पसंद मजहबियों को पाया उतना ही इल्हाद को पाया, ठीक, यहाँ पे भी वही रस्सी के दोनों सिरे, रस्सी के दोनों सिरे, मोमबत्ती दोनों साइडों से जल रही थी, बिल्कुल ठीक हो गया। तो उसका फिर मैंने ये किया कि भाई ये मुझे समझ आ नहीं रहा, ये मेरी बर्दाश्त से बाहर है, तो मुझे कहीं बीच में खड़ा होना पड़ेगा, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट में सच आपको कहीं ना कहीं किसी ग्रे एरिया में मिलेगा, डेफिनेटली जहां पूरा व्हाइट और ब्लैक मिलते हैं वहां पे ग्रे एरिया, वहां ग्रे एरिया। तो मैंने एक फलसफा है न्यूट्रलिज्म, पता नहीं वो एग्जिस्ट करता है या नहीं, मुझे ये लफ्ज अच्छा लगा तो मैंने उसका नाम न्यूट्रलिज्म, ये आपकी अपनी इख्तरा है, इख्तरा हो सकता है हो पहले किसी की, ठीक है, मैंने उसको वो नहीं देखा, होगी शायद कुछ 200, 400, 500 हजार लोग होंगे विकिपीडिया के ऊपर शायद मिल जाए,
मैंने न्यूट्रलिज्म अपना लिया उसमें, बल्कि कमेंट्स के ऊपर मैं हर दफा एक वो फिक्रा भी मारता हूँ सानू की, सानू की कोई मजहबी है नहीं है, कोई खुदा को हद से ज्यादा पूज रहा है, कोई बदतमीजी कर रहा है सानू की। लेकिन मैं इस चीज के भी खिलाफ हूँ कि आप किसी भी मुकद्दस हस्ती को या किसी के खुदा को गाली नहीं दे सकते। इस चीज के भी बरखिलाफ हूँ कि मजहबी हो कि आप किसी को कत्ल का फतवा दो, किसी के ऊपर थ्रेट करो, उसकी जिंदगी तंग करो, उसको मारो पीटो। तो मैं इन दोनों को छोड़ा तो नहीं, मैंने ना इलाज को छोड़ा ना मैंने मजहब को छोड़ा, मैं दरमियान में आ गया। ठीक है, अब इधर से भी कोई गाड़ी गुजरती है, इधर से भी गुजरती है, मैं उनकी नंबर प्लेट देख लेता हूँ कि अच्छा ये फलां बंदे की गाड़ी। बेसिकली आप ये कहते हैं कि अपना आप तो इस वक्त एक चौक पे खड़े और ना आप उस तरफ जा रहे हैं ना आप इस तरफ जा रहे हैं, क्योंकि दोनों रास्ते ही मुझे शिद्दत की तरफ लेके जाते हैं। लेकिन ये है कि आप दोनों जो दोनों साइडों की जो ट्रैफिक है उसको आप ऑब्जर्व कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे एक सवाल ये उठता है कि आपने जैसा भी आपने बताया कि आपने साल साल दो दो साल मुख्तलिफ मज़ाहिब को पढ़ा और आपने उसकी प्रैक्टिस भी उस पॉइंट पे जाके की ताकि ये देखने के लिए कि वो लोग किस तरह फील करते हैं, वो फील किस तरह आती है या फील करने की कोशिश की आपने, तो क्या कभी जहन में ये नहीं आया कि यार मैं मजहब ही बदल लूं? कई दफा सोचा। अच्छा, वो जो आपने सोचा कि मैं मजहब बदल लूं, आया कि वो फाइनेंशियली पॉइंट ऑफ व्यू से था या इनर सेटिस्फेक्शन के लिए था? प्रोपेगेंडा, प्रोपेगेंडे के लिए था। अच्छा, हमें मौलवी बताते हैं अच्छा फला मजहब में कन्वर्ट हो जो इतने पैसे मिलते हैं। अच्छा अच्छा, ठीक है, फलां मजहब में कन्वर्ट हो जाओ लड़की मिलेगी, फलां मजहब में कन्वर्ट हो जाओ वीजा मिलेगा। एक थोड़ी अंदर से फील आती है, सारी जिंदगी हम नहीं भूखे मरना। नहीं, वो हम यहाँ पे टी डाल देंगे। सारी जिंदगी हम नहीं भूखे मरना। लेकिन फिर सोचा यार मजहब कंबल है, उसको छोड़ के कहाँ जाएंगे, ये पीछे पीछे आ जाएंगे। ठीक है, ये कहीं वो कंबल तो नहीं जो आप एक दफा रीच को पकड़ते हैं तो वो कंबल समझ के बाद में रीच आपको नहीं छोड़ता? बिल्कुल नहीं छोड़ता। तो आप सीधी सीधी बात करें तो इंसान जो है वो किसी भी मजहब का हामिल हो ना, वो अगर छोड़ भी दे वो मजहब को छोड़ देता है, मजहब उसे कभी नहीं छोड़ता। जिस तरह आजकल हमारे मुल्लिद हजरात हैं उनमें अक्सरियत अहले तशीकी है। ठीक है, इसलिए कि वो दूसरे फिरके को टॉन्ट करने के लिए अब उनको एक शील्ड चाहिए, अदरवाइज मसला बनता है। तो वो जैसे ही मुहर्रम आता है तो सारे या हुसैन वाले हो जाते हैं। ठीक है, आगे पीछे खुदा नबी सबके साथ फट है। तो बस यही है। अच्छा, तो अभी जैसा आपका मैंने किस्सा मुझे याद आ रहा है, ये आपने कहीं पे लिखा था कि आप किसी चर्च में भी गए थे, शायद कन्वर्जन के लिए गए थे, या आप एक मंदिर में भी जाने की कोशिश की थी आपने? वो था मेरे मैट्रिक के फौरन बाद का ना। अच्छा, अब मैट्रिक के फौरन बाद का एक ऐसा बच्चा जिसने ए बी सी छठी क्लास में पढ़ी हो। हाँ, डेफिनेटली प्राइमरी स्कूलों में या वो तो उस वक्त वो सिलसिला नहीं था। और गांव का ऐसा बच्चा जिसको मैट्रिक के दो साल बाद डेट ऑफ बर्थ का पता नहीं था। मुझे किसी ने पूछा कि आपकी डेट ऑफ बर्थ का, मैंने कहा वो क्या होती, तो उसने कहा आप किस तारीख को पैदा। मैंने कहा मुझे क्या पता किस तारीख को पैदा हो। तो अब एक बच्चा जिसको भूख है कुछ करने की, कुछ बढ़ने की, और उसके पास कोई रास्ता नहीं है, कोई सोर्स नहीं है, कोई उसको रास्ता दिखाने वाला नहीं है। मौलवी थे, ये बताते थे क्रिश्चियन हो जाओ, दस्ती अमीर ठीक है, मिर्जाई हो जाओ, यहूदी हो जाओ, आखानी हो जाओ। तो जैसे जैसे प्रोपेगेंडा था, जैसे जैसे मैं सुनता दिल करता फिर ट्राई करने में क्या हर्ज है। अच्छा अच्छा, बल्कि एक दफा तो ये हुआ, मैं चर्च गया सुन सुन के, तो फादर से मिला तो मैंने उनसे कहा कि जी अब सलाम अलैकुम कहना है, गुड मॉर्निंग, परेशान। तो खैर उनको गुड मॉर्निंग कहा तो मैंने कहा मैंने क्रिश्चियन होना। उन्होंने कहा किस लिए, तो मेरे पास तो कोई जवाब नहीं, उसका जवाब कोई नहीं था आपके पास। तो मैं बैठ गया, आप अगर बता देते कि मुझे मौलवी ने ये बताया है कि पैसे भी मिलेंगे और तो भी मिलेगी। मैं ये समझ रहा था कि पैसे शैसे हर चीज मिलेगी, जाऊंगा वो उठ के खड़ा हो जाएगा, चेक बना के देगा, ये चाबी देगा, मैं कहूंगा मुझे ड्राइविंग नहीं आती, ड्राइवर देगा। तो उसने कहा भाई पहले आप क्रिश्चियनिटी को स्टडी करें। मंदिर गया, वहां पे हर हिंदू उससे जो भगवान था उससे बात करने की कोशिश की, कोई जवाब नहीं दे रहा था। बल्कि वहां से 400 रुपए स्काइप ही है कि साहब से हिंदुइज्म मुझे थोड़ा सा बेहतर लगा, मुझे कुछ दिया है। ठीक है, उसकी तो उसको जो उसके चरणों में जो पैसे चरणों में पैसे पड़े हुए वो सब भगवानों से। तो जहां भी गया उन्होंने कहा कि आप वेद पढ़ें, आप गीता पढ़ें, आप
ठीक है ठीक है। तो मैंने कहा जब सारी चीजें पढ़ने के बाद कन्वर्ट होना और मिलना टका भी नहीं है, यानी कि पहले से प्रोटोकॉल ही पूरे करते रह जाएं और बाद में पता लगे कि डेस्टिनेशन वो है ही नहीं, वो है नहीं, तो मैंने कहा उससे बेहतर है पहले सारों को ही पढ़ लिया जाए। ठीक है, हो सकता है कोई ऐसा ऐसा रास्ता निकल आए कि बिना कन्वर्ट हुए ही हालात बेहतर हो जाए। तो फिर इंसान की ग्रोथ होती है आहिस्ता आहिस्ता, बिल्कुल इनिशियल स्टेज थी, लड़कपन था, फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चला दुनिया क्या है, दुनिया काम कैसे करती है, और पैसे खुदा नहीं देते, खुदा हाथ देते हैं, तो उनसे कमाने पड़ते हैं। ठीक है, अब चल रहा है। ठीक है, बेसिकली आपका अगर पीर मज़हर बोधला का अगर मैं पूरा जो अब तक जो हमारा जो इंटरव्यू था या आपके साथ डिस्कशन थी, अगर हम उसका कंक्लूजन निकालें, तो क्या मैं ये कहने में हक बजानब हूँगा कि पीर मज़हर बोधला हालात का सताया हुआ एक गरीब बच्चा जो कि अपनी रोजी रोटी को पूरा करने के लिए और अपने ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए पैसे इकट्ठे करना चाहता था, और वो ये चाहता था कि पैसे मुझे मेरा खुदा रातों रात छप्पर फाड़ के दे दे और या किसी का खुदा दे दे, किसी का खुदा दे दे, और जब वो उसको वो नहीं मिला तो तब उसको इस बात का एहसास हुआ कि भाई उस जो भी हस्ती है, कुदरत है, खुदा है, ईश्वर है, जीसस है, उसने इंसान को हाथ दिए हैं ताकि वो मेहनत करे और वो कमाए। बिल्कुल, ये और इसका एक क्रेडिट तो नहीं कह सकते, बुरा पहलू है जो लोअर क्लास या मिडिल क्लास घरों के बच्चे होते हैं उनके वालदैन उनको मतनफर और बागी करते हैं। वही सेंस में कि अभी परसों रात को मैं ईद पे गया था, घर में पैसे वैसे दिए कोई 30-35 हज़ार, हालांकि दुबई से वापस आया खाली दस्त था बिल्कुल, फिर भी उनको मैंने जाके दिए। तो अब घर वालों को पता होता है कि ये अभी स्ट्रगल कर रहे हैं, वो फिर भी कॉल के ऊपर कभी नहीं भूलेंगे कि तुमने घर की छतें गिर गई, वो ठीक करवानी है, पैसे जमा करो। तो ये जो प्रेशर होता है ये इंसान को चोर रस्ते ढूंढने पे मजबूर कर देता है। हमारे घर वाले, हमारी सोसाइटी, एक बच्चा जब पैदा होके मैट्रिक तक पहुंचता है, घर का हर फर्द मोहल्ले का पूछना शुरू कर देता है साइंस रखी आर्ट्स रखी, बेसिकली वो ये चेक करना चाहता है कि ये कमाऊ कूद कितनी जल्दी है या नहीं है, नंबर कितने आए, FSC की है, FA की है, ग्रेजुएशन के बाद पूछना शुरू कर देते हैं जॉब लगी है नहीं लगी है, कितना कमाते हो और घर में कितना देते हो। भाई आपका एहसान है, आपने पैदा किया, एंजॉय भी किया, उसके बाद पहले अगले इंसान को कुछ बन लेने दो, जब बनेगा सब कुछ आपका हो जाएगा, लेकिन उस बनने से पहले पूरी सोसाइटी जब जितना प्रेशर डाल रही है वो उसको आगे नहीं बढ़ने दे रही। ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही। ले हमारा जो था सेशन जो था वो हमारा पीर मज़हर बोधला के साथ वो यहाँ पे इख्तिताम पज़ीर हुआ। मज़हर जो है अगर हम मुझसे अगर आप पूछें तो मैं अब तक जो इनके साथ जो डिस्कशन हुई है और मैं जहाँ तक मैं पहुँचा हूँ, एक मासूम बच्चा है जो कि अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहता है और बिल्कुल बच्चों की तरह वो ज़िद भी करता है और लड़ता भी है, अपना चीज़ों पे अकड़ता भी है, और अगर उसे प्यार से बात की जाए, उसको समझाया जाए, तो वो उससे भी ज़्यादा जल्दी मान जाता है जिस जल्दी से या जिस अग्रेशन के साथ वो गुस्से में आता है। और उम्मीद है कि आपको हमारा ये प्रोग्राम ज़रूर पसंद आया होगा। आप कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से हमें ज़रूर नवाजें, आपके कमेंट्स का हम इंतज़ार करेंगे। अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह हम एक नई पर्सनैलिटी के साथ प्रोग्राम अवामी बातों में आपके साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।